का स्वागत है नई वीडियो में। फ्री फायर पर कैसे हो? आज वीडियो पर नए हो वीडियो कीजिएगा लाइक सब्सक्राइब एंड बेल आइकन क्लिक। अब भाई आप लोग बोलेंगे यार तो भाई पहले ही आ चुका यार, तो भाई मेरा थोड़ा सा ये रिकॉर्ड बंद हो गया था, उसी कारण बस तो मैं जाकर ऑन किया हूँ, ठीक है ना। तो अभी बस आ चुके हम लोग वापस, भाई बंदे हैं भाई, मुझे जाते कहीं और, ठीक है मैं आ गया कहीं और। अब भाई ये देखो कि बस मैं यहीं उतरा, एक तो और जगह नहीं था जहाँ बंदा रहता। भाई बार बार यार लूट करे तो लूट करने दो यार, बेकार में मार रहे हो। ओ भाई बहुत लोग गाइस भाई आते हैं मुझे देखते हुए चल जाते गाइस। नाम प्लस आप देख सकते हैं, मैं पिंक खाई बहुत निकल रहा है, सही हो गया चलिए। अब भाई नहीं होगा भाई, बहुत बंदे गाइस आते हैं वीडियो देखते हुए चले जाते हैं, बहुत कम यार। देखो मैं कहाँ जा रहा था, तो बहुत कम बंदे हैं जो आते हैं वीडियो देखते हैं भाई, कोई लाइक कर चाहते हैं यार, तो भाई सब्सक्राइब जरूर करें यार। मैं इस पास चला हो गया भाई, सब ये क्या करा भाई, ये कॉल किया ओपी तरीका से हेड नहीं लगा इसको गाइस, अलग बात ही भाई। इसके भाई प्यार पे बॉडी पे जाता है एम, हेड पे भाई कोशिश जा रही भाई, जा ही नहीं रहा हेड पर, तो वो भाई अलग तरीका। और बंदा भाई जो भाई दूर है भाई, मेरे से बहुत दूर है भाई, एक दूनी कतरे दूर है। मैं मेडियंस पड़ा था या तो मार देता मैं भाई। भाई का इसका हेड यार मेरे पे भारी पड़ गया। भाई मैं क्यों भाई मैं ऐसे भाई घर में आया, वो पहाड़ है ठीक है ना, वही पहाड़ से वो निकल के आपको मुझे यार वो बगल में भी जाएगा भाई, मुझे पता नहीं चलेगा, वहाँ से भाई मार सकता है, तो वो कब मारेगा ये और सही है। अब भाई देखो इसको कैसे मारेगा। मैं बोल दिया यार मारूंगा तो मारूंगा भाई, बहुत डैमेज दिया तुमने यार भाई, इतना डैमेज यार मिल जाए भाई, बहुत कोई भी कर दे इसका भाई मैं बेहाल कर दूंगा, जो भाई इसका कर चुके हम लोग। ओ भाई इसका था यार इतना बोला भाई, एफर्ट से यार इसका बॉट गाइस, बॉट हूँ यार भाई, ऐसा मुझे कौन वेस्ट करता है, मैं यार ऐसा मुझे बोला यार हिलर मिल रहा है यार मुझसे, तो वो कौन वेस्ट करता है कुछ है यहाँ पर यार, मैं खड़ा क्यों रहता हूँ, मेरी वुडपेकर ना तो भी बेहतरीन तरीका से 3 किलो चुका भाई, हेडशॉट के साथ भाई दोनों बंदे को यार मैंने एक बंदे या दोनों बंदे को हेडशॉट पर हेडशॉट मारा मैंने भाई, अब पानी बहुत दिक्कत करता था। और कहीं एनिमी है भाई, ये चार्ज होगा कोई दिक्कत नहीं भाई, ये भी भाई टॉप 50 में चार्ज होता है, कभी कभी भाई टॉप 20 में जैसे ही होगा भाई, टॉप 20 हो जाएगा ये चार्ज पूरा हो जाएगा भाई।
भाई मशरूम खा लेते हैं, बहुत बचा ले मशरूम। क्लॉक तो आ चुका भाई। वैसे भाई मेरे पास कुछ है नहीं, इसलिए भाई मैंने मशरूम खाया। मेरी उड़ी नहीं है भाई। कोई बंदा मेरा लाइफ भी ख़त्म करता है, मुझे कोई दिक्कत नहीं रहेगा। क्यों भाई? क्योंकि मेरा लाइफ यार मशरूम देते रहेगा। ठीक है, मुश्किल से मेरा एक मेडिकल वेस्ट नहीं करूँगा। तो यार भाई, और भाई मेडी और नहीं है भाई। मेडी को छोड़िए भाई, मेडी को छोड़ो, मुझे बंदे दे दो बस भाई। मेडी बहुत अच्छा है, मेडी हो चुका है हम सबके पास यहाँ पे। कैश आई होप दो भाई, एक था भाई यार। सेफ है वो लोग भी आने के लिए, थोड़ा मूवमेंट करते हैं भाई। यहाँ पे कुछ और है यार? नहीं है, बस मुँह निकलता है पीक। तो पीक के पास में एनिमी मिलेगा भाई। भाई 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 रुक एक मिनट भाई, एक मिनट आना भाई। दूसरा रास्ता से आवा भाई। आ गया भाई, मेरा प्लान आ गया भाई, मेरा प्लान आ गया भाई। ये बॉट है यार, प्लान है काम कर ऑप्टिमेट चल रहा है। मैं प्लान काम कर रहा हूँ। तो भाई ये बोलते भाई ऐसे भाई मैं फायरिंग करूँ यार भाई। इसको इतना तक नहीं पता भाई, घर हमारा घर में कार या कुछ भी हो सकता है। तो भाई इसको इतना नहीं पता चल सकता है भाई। प्योर बॉट है भाई, प्योर बॉट है यार। कलेक्शन ले लिया भाई यार, प्योर बॉट है भाई, प्योर बॉट भाई। और नहीं गई भाई, आ जाओ निकल जाओ। मैं क्लॉक से निकल रहा हूँ, इसलिए तो जिसको आना है आ जाओ। कैसे चार्ज हो चुका है भाई। ड्रॉप मोड अच्छा वहाँ ही रहने लगा, यहाँ पे बढ़िया भाई यार। भाई आई होप यार एडोग्राम बन जाए यार बॉट गेमिंग भाई, बॉट गेमिंग मत बोलो यार भाई। किसी का भी यार गेमिंग होगा गलती से यार रिपोर्ट मार देगा तुमको। और बस आप ऐसे मत बोलो भाई, हटो यार हट भाई यार भाई। किस यहाँ पर क्या भाई, वहाँ पे यार चलते कैसा होने जो दो ड्रॉप दिख रहा है वहाँ पे यार। दो ड्रॉप के पास एक एनिमी तो भाई निकलेगा। ये लड़ाई तो कहीं नहीं हो रहा। भी शक्ति पर आ जाओ, ड्रॉप पैसा तो भी शक्ति से होते जाते हैं। एनिमी होगा तो भाई आएंगे तो जरूर यार। अच्छा है, अच्छा। अरे भाई बिलियन आ क्यों, एक नंबर का बॉट है ड्रॉप भाई। नीचे गिरा तो मजा आ जाएगा भाई। नीचे जा भाई। ऊपर में एक नंबर क्या हैकर है भाई। ये हैकर मत बोलो, ये बोलते हैं उसको क्या बोलते हैं, कैंपर भाई। एक नंबर का कैंपर भाई। कैंपर सही है, हैकर बहुत गलत है। एक नंबर का कैंपर भाई। वो लास्ट वाले उसके वहाँ पर था। ओके
अचुआ 94 भाई फेक अचुआ यार, गेम में सब खेला है भाई। देख रहे हो भाई बंदे का कैंपिंग, देख रहे हो भाई। इस वाले बंदे को लगा भाई मैं यहाँ छुपता हूँ, बंदा उसको मार देगा भाई। यहाँ पे उल्टा हो गया भाई, ये निकल गया बंदा, उसको देख के यार उड़ा दिया भाई। यार यार बहुत भाई, बहुत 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 यार, क्या बोलूँ यार भाई। बंदा आएगा भाई यार यहाँ से, यहाँ पर बंदा आएगा भाई, मैं चढ़ रहा हूँ बस बस यार। कूदे मैं चढ़ के डिसैक कर दूँगा भाई। क्या नंबर है यार गाइस। यार बरमोड़ा में सबसे बड़ा जगह यहाँ पर यही है गाइस, ये मस्त चीनी। सबसे मस्त गाइस, बंदा कूदा लड़ में लगा दो। बस भाई बंदा जाएगा, खत्म किया उसका भाई। लड़ में दिखा बहुत आड़, ओ भाई पीछे आदमी, चल बहुत आड़ भाई। ऐसा ही भाई मैं रहूँगा यहाँ पे, सब बुलाओ मुझे, मैं दौड़ते हुए आऊँगा, मार दूंगा भाई, फिर क्या नाचूंगा। ओके भाई लड़ाई हो रहा है, इतना ग्लू यार भाई, इतना ग्लू वेस्ट हो गया, मुझे पता तक नहीं चला यार। तुम सब कमाल के टीम यार, एक मिनट बस। ऊपर तो कोई है नहीं भाई, यहाँ पर तो ऊपर एनिमी है नहीं, तो भाई वो लड़ाई करके कहाँ भागा हो सकता है भाई। वो कमाल का लगता भाई, गोली चला दिया भाई, और क्या बोलूं भाई, गोली चलाकर एलिमिनेटर बन गया। तो इसको पता नहीं भाई इतना इंटक आ गया, फिर भी उसके साथ ऐसे ही यही करना यार अपने आप को। तो भाई एक और लड़ में रहता, वो भी वहाँ भी कर देते मैं। चलो भाई 5 किल ओपी तरीका से भाई। यहाँ पे भी बुला रहा भाई, यहाँ पे भी वही होगा भाई, इस बार नहीं होना। ओके एक हेड इसको देते हैं, मर जाएगा भाई। बैठे बैठे 60 किल, ओ भाई भाई ऐसे ही मैं रहा, किल मिल गया। ओ भाई साहब क्या गेम हो रहा है। बस गाइस 2 बंदा लाइफ। अब भाई अब बोलो 2 बंदे कैसे भाई, वहाँ पे बंदा जाएगा कूदेगा जैसे भाई वो जैसे कूदा जाएगा मेडी लेने, भाई मेडी मिल गया, मार देंगे बंदे को डुम भाई। इसका काम तमाम। अभी ये सब बहुत कम करने वाला, मैं निकलता हूँ देखो ना भाई। भाई सब यार, अभी कॉर्नर में बाकी भाई सब। गाइस ये गेम लगता है अपना है अपना गाइस, तो हिट दैट लाइक बटन, नहीं है भाई तो फिर भी यार सब्सक्राइब बटन, ठीक है। तो भाई देखते क्या होता है भाई। एक बंदा एडमिटेड हो गया बड़े, एक यार नीचे है भाई, नीचे आना पड़ेगा मुझे अब भाई। जल्दी मैं निकलूं भाई, मैं निकलूँ यार, बहुत गंदा बुरा होगा। ओके यहाँ का एनिमी होगा, अरे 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 मेरे ऊपर बंदा दिखा। ओके
बाय डेंजर। मैं निकल निकल निकल। पे अंदर चढ़ गई। लगा दीजिए।